أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم عزيز طلبة وطالبات. آج ہم اپنا سبق نمبر 7 جس کا عنوان ہے استقامت شروع کرنے جا رہے ہیں. صفحہ نمبر 23 سارے بچے نکال لیں. ہینڈ آؤٹ آپ کی سکرین پر چل رہے ہیں. دیکھیے استقامت یہ مستقل مزاجی سے نکلا ہے. مستقل مزاجی کا مطلب ہوتا ہے جب ہم کوئی کام کرنے کی ٹھان لیں تو اسے کرتے چلے جائیں, اس میں رکھنا نہ ڈالیں, اس میں رکاوٹ نہ ڈالیں. اور استقامت کے صحیح معنی جو ہیں وہ کیا ہیں, سیدھے چلتے رہنا, یعنی ادھر ادھر اور اس میں کسی قسم کی کوئی مشکل پیش آ جاتی ہے تو اس کا جو ہے آپ اس کو خراب نہ کریں, اس پر چلتے ہی چلے جائیں. اس کو کہتے ہیں سیدھے چلتے رہنا. ٹھیک ہے, استقامت کے لفظی معنی ہیں سیدھے رہنا یا سیدھے چلتے رہنا. قرآن و سنت کے لحاظ سے اس کا مفہوم کچھ اس طرح ہے کہ جس بات کو حق مان لیا, یعنی وہ بات جو ہمیں پتہ چل گئی کہ یہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے حق ہے, اس پر قائم رہنا, اس سلسلے میں کسی بھی قسم کی مشکلات پیش آئیں, مخالفتوں کا سامنا ہو, تکلیفیں دی جائیں, سب کچھ صبر سے برداشت کریں لیکن حق سے منہ نہ موڑیں اور ثابت قدمی سے دین پر قائم رہیں. یہ جیسے ان الفاظ کی ادائیگی یا ان الفاظ سے آپ کو سمجھ آ رہی ہے کہ یہ الفاظ خاص طور پر جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی نبوت کا آغاز فرمایا تھا تو یہ تمام کے تمام حالات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اور آپ کے ماننے والے صحابہ اکرام کو برداشت کرنے پڑے تھے. چنانچہ انہوں نے اس سلسلے میں جب اللہ کے کام کی ٹھان لی تو کسی قسم کی تکلیف کی پرواہ نہیں کی, کسی بھی مشکل حالات کو سامنے نہیں رکھا, بلکہ اگر اللہ کی بات کو حق مان لیا تو اب انہوں نے کسی طور اس سے منہ نہیں موڑا بلکہ اس پر ثابت قدمی سے قائم رہے. ٹھیک ہے, یہ ہوتا ہے استقامت کے جس کام کی ہم ٹھان لیں اور وہ حق بھی ہو, اس میں ہمیں کوئی بھی تکلیفیں سہنی پڑے تو ہم وہ صبر سے برداشت کریں, اس سے منہ نہ موڑیں اور ثابت قدمی سے دین پر قائم رہیں. پہلے انبیاء اکرام جو ہیں انہوں نے بھی اللہ تعالیٰ کے دین کو اسی طرح لوگوں تک پہنچایا, حق پر ڈٹے رہے لیکن لوگوں نے ان کے ساتھ بہت برا سلوک کیا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی جب حق کا پیغام دیا تو کفار نے بہت تنگ کیا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے صحاب کو اتنی طرح طرح کی تکلیفیں دیں کہ جس کی حد نہیں, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے صحاب اہنی دیوار کی طرح ان کے سامنے ڈٹ گئے اور کلمہ حق سے کسی طور ہٹے نہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے, سیکنڈ پیج پر چلیے, کہ کون سے حالات ہیں کہ یا کس وجہ سے ہمیں استقامت کا حکم دیا گیا ہے, ہمیں استقامت کا حکم کیوں دیا گیا ہے, اس کی کیا وجہ ہے. اس کے انہوں نے تین, کتاب کے مطابق ہمارے لیے تین ایسے درجے ہیں جس کی وجہ سے ہمیں استقامت کا حکم دیا گیا ہے. سب سے پہلی بات یہ ہے تاکہ ہماری آزمائش ہو جائے. پہلے نمبر پر کیا ہے, تاکہ ہماری آزمائش ہو جائے کہ ہم اپنے ایمان کے دعوے میں کتنے سچے ہیں. یعنی یہ نہ ہو کہ ایک چھوٹا سا لالچ, ایک چھوٹی سی بات, کہیں کسی رشتہ داری کی آڑ میں کوئی ایسی بات آپ کو حق کے راستے سے روک دے. اس لیے ضروری ہے, استقامت کا مطلب یہ ہے کہ انسان کے صبر کو برداشت کیا جائے, دیکھا جائے کہ وہ اپنے آزمائش کے اس دعوے میں کتنا سچا ہے. ٹھیک ہے, آزمائش کے اس دعوے میں کتنا سچا ہے. آپ نے دیکھ لیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لوگوں نے کس کس طرح تنگ کیا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر والوں سے مقاطعہ کر لیا, جس کو شیب ابی طالب کا مقاطعہ کہا جاتا ہے.
फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी किसी तरह का इल्ज़ाम लगाया गया, कभी किसी तरह का इल्ज़ाम लगाया गया। फिर उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ताइफ में किस कदर मुश्किल हालात का सामना करना पड़ा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाउज़ बिल्ला कत्ल तक की उन्होंने नौबत ले आए, और यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना मुल्क, अपनी जो जगह है उसे छोड़ना पड़ा, जिससे मोहब्बत इंसान की सरिश्त में होती है। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तकामत का पहाड़ बने रहे। फिर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा को ये लालच दिया कि अपने भतीजे को कहें कि अगर वो सल्तनत चाहता है तो हम इसे सरदार बना देते हैं, हम इसे बादशाह बना देते हैं, अगर मालो दौलत चाहिए तो उसकी भी इंतहा कर देंगे, अगर किसी खूबसूरत लड़की से शादी करनी है तो वो भी हम कर देंगे, लेकिन आप इस रास्ते से रुक जाएं, आप इस्लाम के रास्ते से रुक जाएं। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी भी किस्म की के लालच को और किसी भी किस्म की चीज़ को, सहूलत को अपने लिए तो इस काबिल ना समझा कि अल्लाह के रास्ते से वो मुझे रोक दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर ये लोग मेरे एक हाथ पर सूरज और दूसरे हाथ पर चांद भी ला कर रख दे तो भी मैं इस्लाम की दावत देने से बाज नहीं आऊँगा, तो भी मैं ये रास्ता नहीं छोड़ूंगा। समझ आ गई? अब दूसरी जो बात उन्होंने कही है वो ये है कि इस्तकामत दिखाने वालों के दर्जात बुलंद हो, यानी दूसरी इस्तकामत के रास्ते पर डटे रहने का हुक्म क्यों दिया गया है, ताकि इस्तकामत दिखाने वालों के दर्जात बुलंद हो। और इसमें कोई शक नहीं कि इस्तकामत दिखाने वालों के दर्जात क्या रहे, अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो दुरूदो पाक के अहल हुए, ठीक है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूदो सलाम से कैसे दर्जात बुलंद हुए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बोल बाला पूरी दुनिया तक कर दिया, और फिर पूरी दुनिया ही नहीं कयामत तक फरिश्ते भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह ताला खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम भेजते हैं। अब देखें कि उनके दर्जात किस कदर बुलंद हुए, और फिर उनकी जमात के दर्जात देखें क्या है, रदी अल्लाह व रजू अनहु, यानी कि अल्लाह उनसे राज़ी हुआ और वो अल्लाह से राज़ी हुए। अब इन दोनों सूरतों में देखें कि अल्लाह ताला ने उनके कितने दर्जात बुलंद फरमाए। सिर्फ उनके ही नहीं, आगे आगे भी देखिए कैसे ताबईन के दर्जात बुलंद हुए, फिर तबा के, फिर औलिया अल्लाह, फिर सूफिया अल्लाह, फिर उलमाए किराम, फिर हम जैसे तमाम मुखलिस लोग अगर अल्लाह ताला के रास्ते पर डट जाएं और उसके हुक्म को लेकर चल पड़े तो कोई भी मुश्किल पेश आ जाए उसमें अल्लाह ताला हमारे दर्जात को बुलंद फरमाएगा। अब इससे जो तीसरा हुक्म दिया गया उसकी वजह क्या थी कि इसके जरिए से दीन फैल सकता है, यानी कि दीन की सरबुलंदी के लिए, दीन को नशर करने के लिए, दीन को फैलाने के लिए इन तमाम हजरात ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेकर सहाबा इकराम, सहाबा इकराम से ताबईन, और ये सिलसिला इसी तरह चलता ही चला गया और क़यामत के दिन तक ये सिलसिला चलता ही रहेगा अगर हम इस पर मुस्तकिल मजाजी से काम शुरू कर दें, अगर हम इस पैगाम को आखिर तक पहुंचाने की जिम्मेदारी ले लें। तो इन तीन चीज़ों की वजह से हमें इस्तकामत का हुक्म दिया गया है। समझ आ गई? अब आगे है आपके पास हेडिंग अजरे अजीम। अब ये सूरह हामीम सजदा आयत नंबर 30-32 के अंदर अल्लाह ताला ने इन्हीं चीज़ों को, जिसका हुक्म ऊपर आपको दिया गया है, वही चीज़ें आपको यहाँ नीचे आयते बारी ताला में फरमाई जा रही हैं, यानी सब्र व इस्तकामत के अजरे अजीम के मुतालिक इरशादे बारी ताला है। जिन लोगों ने कहा कि हमारा रब अल्लाह है और फिर उस पर डट गए, तो उन पर फरिश्ते ये खुशखबरी लेकर नाजिल होते हैं कि ना तुम खौफ खाओ और ना गम करो, और उस जन्नत की नवीद पर खुश हो जाओ जिसका तुमसे वादा है। हम दुनिया की ज़िंदगी में भी तुम्हारे हामियों, मददगार और दोस्त हैं, और आखरत में भी। अब देखें ये अल्लाह ताला नेमल मौला व नेमल वकील, किस कदर अल्लाह ताला हमारा हामियों, मददगार और दोस्त है, और इस जन्नत में तुम्हारे लिए वो सब कुछ होगा जो तुम्हारा जी चाहेगा, और वो सब कुछ होगा जो तुम तलब करोगे, बतौर मेज़बानी के बहुत बख्शने वाले नहायत मेहरबान की तरफ से। माशाल्लाह, क्या बात है, ज़बरदस्त। यानी कि
जन्नत जब हमें मिल जाएगी तो उसमें हमारा जो जी चाहेगा, जो हम तलब करेंगे वो हमें मिलेगा। और मिलेगा किसकी तरफ से? बतौरे मेज़बान हमारा कौन है? अल्लाह। और जो उस दिन हमें क्या कहेगा, कालू सलामन सलामा, वो सिर्फ जन्नत में हम सब पर सलामती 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 भेजता रहेगा। और जो आपको ये बातें हैं कि जी जो तुम्हारा जी चाहेगा, ये तो एक बेहतरीन और बड़ा, बहुत बड़ा टॉपिक बन सकता है। उसमें तो बेटा इतनी अल्लाह ताला की रहमो करम होगा कि इंसान का दिल अगर अंगूर खाने को चाहेगा ना, तो क्या होगा, अंगूर का खोशा खुद ब खुद दरख्त की टहनी से के साथ लगे लगे इतने खूबसूरत अंदाज से वो टहनी पास आ जाएगी, वहाँ उसके खोशे आपके मुंह के अंदर के करीब खुद आ जाएंगे और आप उन्हें खाएंगे। और एक फल जहाँ से उतरेगा वहाँ पे दो फल और लग जाएंगे। और अगर इतनी खूबसूरत बात, मैं आपको, मैं अक्सर अपने बच्चों से ये चीज़ डिस्कस करती हूँ कि जब किसी का दिल करेगा ना कि कोई चीज़ ऐसी खाई जाए, यानी कोई परिंदा उसका गोश्त हम खाएं, तो अल्लाह ताला क्या करेंगे, वो परिंदा उड़ता उड़ता खुद आपकी तश्तरी में, यानी आपके सामने प्लेट होगी उसमें आ जाएगा। वो अंदर से दम पुख्त होगा, बेहतरीन पका हुआ, जैसे ही उसका वो आप ऊपर से खोलेंगे उसके अंदर से आप खाएंगे, और उसके बाद वो परिंदा उसी तरह सही सलामत अपने परों समेत उसी तरह वहां से उड़ जाएगा। यानी कि इतना इनाम, इतना करम कि हम दुनियावी जायके शायद सोचे तो उससे हमें उखरवी जो जायके मिलेंगे वो तो उससे भी बहुत ज्यादा आला और बेहतरीन होंगे। अब देखें कि कितना अल्लाह ताला का ये सारा इनाम है। और ये इनाम किस वजह से है? जब हमने ये बात ठान ली कि हम इस्लाम कबूल कर चुके, अब इस्लाम के रास्ते में इस पर कायम रहने के लिए हमें किसी भी किस्म की मुश्किलात पेश आएँ तो हम सब्र से बर्दाश्त करेंगे। लेकिन अगर वावेला करते रहे और जल्द ही लालच में आ गए और अपने आप को दौलत की वजह से, जैसे हमारे मुल्क में ऐसे बहुत सारे मसलक हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ लालच की बिना पर बने हुए हैं, बल्कि उनमें मैं कह सकती हूँ कि कादियानी है, जो सिर्फ और सिर्फ लालच की वजह से अपना दीन बदल जाते हैं, जिन्होंने ख़त्मे नबूवत का इस तरह इनकार किया है, तो यकीनन अल्लाह ताला उनके लिए भी मामला रखेगा और अल्लाह ताला हम सब पर भी जो इस पर कायम रहें उनको भी बेहतरीन नवाजेगा। आगे आ जाता है टॉपिक आपके पास, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस्तकामत। ऊपर भी मैंने कुछ हद तक जिक्र किया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे इस्तकामत का मुजाहिरा किया और किन हालात में भी खुद को काबू रखा और अपने सहाब को भी काबू में रहने की तलकीन फरमाई। अब मक्का में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो सलूक हुआ, मैंने यहाँ पे जो आपका हैंडआउट चल रहा है यहाँ पे सिर्फ कुछ पॉइंट्स जो है आपकी सहूलत के लिए दी हैं, बदसूरत दीगर उनको उनकी वजाहत मैं खुद करूँगी। जैसे इस्लाम की इन तालीमात पर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरह अमल किया वो हमारे लिए बेहतरीन नमूना है। चुनाचे चंद वाक़ दिए जाते हैं, जैसे मक्का में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिस जिस तरह सताया गया आप सब बच्चों को मालूम है, बल्कि बहुत सारी इन्फॉर्मेशन सबका किताबों में आपको दी भी गई हैं। जैसे धमकियां देना, तोहीन व तमस्खर उड़ाना, तकलीफें, लालच, कैदोबंद, गर्ज़ के कोई जुल्म ना छोड़ा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा पर ज़बरदस्त दबाव डाला गया, जैसे मैंने ऊपर भी इसका जिक्र किया है कि चचा ने आकर समझाने की कोशिश की तो जो बात रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई उसकी अजमत क़यामत तक कायम रहेगी। और वो अल्फाज देखिए कि अगर ये काफिर मेरे दाएं हाथ पर सूरज और बाएं हाथ पर चांद भी रख दे तब भी मैं इस दीन में दीन हक की तबलीगो दावत से बाज नहीं आऊँगा। अब देखें कि ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो अल्फाज हैं। आप कहाँ भतीजे, चचा कहते हैं कि भतीजे देखो इस बात को, मान जाओ इस बात को, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ इस बात पर ही नहीं बल्कि अपनी पूरी ज़िंदगी में ये सबूत दे दिया कि आप एक आहनी दीवार हैं और इस्लाम के सिलसिले में कोई रिश्तेदारी भी आड़े नहीं आ सकती। आगे फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने को मक्का में क्या कहा गया? साहिर कहा गया, शायर कहा गया, काहिन कहा गया। कहा कि ये जो कलाम है ये एक शायरी है,
जो आप पर उतरता है, और आप जादूगर हैं, लोग देखते हैं और आपकी तरफ आ जाते हैं, काहिन हैं कि आप उनको गैब की खबरें बताने वाले हैं। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तो वो आफाकी पैगाम आ रहा था जो तमाम रहती दुनिया तक कायम रहने वाला था, कुरान मजीद, जो कोई शायरी नहीं है, किसी काहिन की बात नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला ने इसको बेहतरीन करार दिया है। अब उसके बाद कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह गज़वा बदर में आहनी दीवार बन गए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गज़वा बदर के मौका पर ना सिर्फ खुद मुस्तकिल मिजाजी का इजहार किया, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने वाले जो पक्के ईमान के लोग थे, उन्होंने भी उसी तरह कलील तादाद और कम आला असला के साथ भी उस जंग में डटे रहे और कुफार को नाको चने चबवा दिए कि नेक्स्ट वो अगर मुसलमानों पर हमला करें भी तो बहुत सोच समझ कर, और अगर करेंगे तो फिर उसी तरह मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। उसके बाद गजवाए उहद में भी इसी तरह इस्तकामत दिखाई, लेकिन वो जो छोटी सी हमसे गलती हुई जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रजी अल्लाह तआला अन्हु से फरमाया था कि दर्रा मत छोड़ना, और वहाँ उन्होंने वो तो दर्रे पर मौजूद रहे लेकिन उनके साथ जो सिपाही थे उन्होंने रास्ता छोड़ दिया, जिसकी वजह से बाद में हजरत खालिद बिन वलीद, जो उस वक्त इस्लाम अभी कबूल उन्होंने नहीं किया हुआ था, उन्होंने पलट कर दोबारा से हमला कर दिया, और यूं मुसलमानों की ये जीती हुई जंग जो है वो हार का शिकार हो गई। और इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक में ख़ास तौर पर दंदान मुबारक शहीद हुए, ये भी फिर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्तकिल मजाजी का बेहतरीन जो किरदार है वो अदा फरमाया। इसके बाद है सुलह उदैबिया, उदैबिया में किस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन चीज़ों को समझा और फिर उन पर अमल कराया, जैसे गजवाए बदर में थोड़ी सी नफरी के साथ एक मुसल्ला फौज का मुकाबला किया, गजवाए उहद में इंतहाई मुश्किल हालात में जख्मों के बावजूद साबत कदमी दिखाई, और गजवाए अहजाब में लोगों का कलेजा मुंह को आ गया, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाए मुबारक में कोई लग्जिश ना आई, यानी कि महीना भर ये मुहासरा रहा और लोग परेशान हो गए, लेकिन उसके बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाए मुबारक में लग्जिश नहीं आई। सुलह उदैबिया के मौका पर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने 1400 सहाबा के साथ मदीना से मक्का गए थे ताकि वो जो है उम्रा की अदायगी कर सके, लेकिन उन्हें रास्ते में उदैबिया के मुकाम पर रोक लिया गया। फिर वहां पे मुसलमानों को आगे जाने की इजाज़त नहीं दी गई, चूँकि मुसलमान लड़ाई की गरज से नहीं आए थे, उन्होंने मुआहदा कर लिया जिसके तहत ये बात तय पाई कि अगले साल आप लोग आएँ और फिर हम आपकी कुछ कंडीशंस के साथ उनको अदायगी का, यानी कि उम्रा की अदायगी की इजाज़त दी जाएगी। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको भी बर्दाश्त किया, और लेकिन इस पर बर्दाश्त करने के साथ साथ इस्लाम में के बढ़ाने के लिए ये जो है सुलह उदैबिया ये एक बहुत बड़ी कड़ी साबित हुई, जिसकी वजह से उन हदायात की रोशनी में और उस मुआहदे की रोशनी में इस्लाम को एक बेहतरीन माहौल और हालात जो है वो मैसर आ गए। इसी तरह गजवा तबूक भी इंतहाई गर्मी के मौसम में हुआ था और मुसलमानों के पास सामान जंग ना होने के बराबर, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपील करना पड़ी, जिस पर तमाम सहाबाए किराम ने दिल खोल कर अतिया दिए, जिसमें हज़रत अबू बकर सदीक सरे फहरिस्त, हज़रत उमर फारूक सेकंड, यानी कि पहले पूरा घर फिर आधा माल, और उसके बाद हज़रत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हो की इतनी ज़्यादा सखावत ये यकीनन, और उसके बाद छोटे जो तमाम सहाबा के जो छोटे छोटे तहाइफ थे उन्होंने भी अपना अहम किरदार अदा किया, यानी कि गजवा तबूक के हौसला शिकन, यानी जिससे हौसला टूटता हो, सब्र आजमा हालात में भी इस्तकामत दिखाई, मुनाफिकों की साजिशें, तोहमतों के तीर और अल्ज़ाम तराशियों के हथकंडे, कोई चीज़ भी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़र्रा भर अपने मौक़िफ़ से ना हटा सकी।
यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के इस काम में जुट गए, और उन्होंने फिर ये नहीं समझा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी ज़ात भी कुछ है। उन्होंने अपनी ज़ात को खुदा की ज़ात में गुम कर दिया। उन्होंने वो तमाम काम किए, ना सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का डट जाना, बल्कि इबादत करने का भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हक अदा फरमा दिया। यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी सारी रात अपने अल्लाह का बंदा बनने के लिए खड़े रहा करते थे, क्याम फरमाते, रुकू व सुजूद करते, और आपके पाँव मुबारक में सूजन आ जाती। सहाबा इकराम अर्ज़ करते, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जन्नत तो आपके लिए लिख दी गई है, फिर इतनी मेहनत, इतनी मशक्क़त क्यों? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते, क्या मैं अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा ना बनूँ कि जिसने मुझे चुन लिया, जिसने मुझ पर इतना करम कर दिया, जिसने मुझे नबुवत जैसी बेहतरीन खूबी अता फरमा दी, इतना बड़ा ओहदा दे दिया, इतनी बड़ी जिम्मेदारी दे दी, तो क्या मैं इतनी उसके लुत्फ़ो करम पर सब्र ना करूं, उसका बंदा ना बनूं? चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हक अदा फरमा दिया। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम मुखालफतों पर एक पहाड़ की तरह जम गए, और आजमाइशों के तूफान के मुकाबले करते हुए अपनी जगह पर कायम रहे। इस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी इस्तकामत का मुंह बोलता सबूत है। अल्लाह ताला हमें भी इस्लाम को कायम करने, उस पर कायम रहने की तौफीक अता फरमाए, और ज़िंदगी में अगर हमें किसी किस्म की मुश्किलात पेश आएँ इस सिलसिले में, तो या हम भी कोई नेकी का काम शुरू करें, तो उस पर अल्लाह करे हम भी इस्तकामत इख्तियार करें, ताकि अल्लाह ताला हमारे भी इस अमल को कबूल व मंजूर फरमाए। वाखरु दवाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।